नमस्कार, मेरा नाम है बी सारिका सोई। मैं भुवनेश्वर इंडिया भुवनेश्वर से परफॉर्मेंस कर रही हूँ। मैं टेक्निकल हूँ, प्रैक्टिकली दिखा रही हूँ आपको। ढूंढ ढूंढ को वेबसाइट आपको दिखाने जा रहा हूँ। आप दिन भर रात भर जो कि एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं या लैपटॉप यूज़ करते हैं तो हेडफोन लगाते हैं कान में। ओके, मेरे बात में सुनिए। ये जो कि जितना सुनना अच्छा है उतना ही बुरा है। जानते हैं, कान में जितना लगाएंगे उतना भी ये कैंसर में परिणत होता है, जानते हैं, साउंड में। इसीलिए मैं आपको दिखाती हूँ। सुबह सुबह जो उठते हैं आपको ऐसा मैं दिखाऊंगी जो कि कूल हियरिंग टेस्ट। ओके, ये आप जो कान में लगाते हैं एंड्रॉयड फोन, ये लगाकर थोड़ा फ्रेश हो जाइए। ओके, और दिन रात भर कान में लगाते जानते जितना सुनना अच्छा है उतना ही बुरा है। जो कि ये डॉक्टर भी पूछ सकते हैं जो कि कूल हियरिंग टेस्टिंग क्या है। जो कि आपका ब्रेन में जो कि कान होता है जो सुनते हैं, इसको जरा फ्री कूल रखिएगा। जो कि इसमें कैंसर होता है, दिन भर रात भर लगा के आप ईयरफोन से दूर भी रहिए, अच्छा रहिए। मैं आपको दिखाती हूँ ऐसा। ये देखिए, मैंने QC ब्राउज़र ऑन किया। ओके, ये है यूट्यूब ऑन किया। यूट्यूब में आपको लिखना है COL कूल हियरिंग HEAR हियरिंग टेस्ट। मैं नीचे लिखा हुआ है मेरा, आप कॉपी करके डायल कर सकते हैं। इसमें 5 लिखा है ये कूलर हियरिंग टेस्ट, सेकंड में लिखा है कूलर हियरिंग टेस्ट। इसको आप कॉपी कीजिए, कॉपी लिंक ऐड कीजिएगा। उसके बाद आपको मेरा ये एनी वीडियो कन्वर्टर, आपका जो कन्वर्टर जो यूज कर रहे होगे, AD URL और कॉपी आपको दिखाती हूँ। इसके बाद बस कीजिएगा, कॉपी हो जाएगा। ये आपका मैंने पहले से कॉपी किया हुआ है। मैं आपको दिखाती हूँ इसका क्या परफॉर्मेंस होता है। देखते रहिए मेरे वीडियो। Hello, would you like to try a hearing test for high-pitched sounds? Please make sure that you carry out the test under quiet conditions. यार, ये मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिएगा। And of course, don't forget to ऐसा use सिस्टम enclosed कोनो नहीं headphones. दिखाएगा इंडिया में। Pause the video as soon as you start hearing a high-pitched sound in order to see your results. सुबह सुबह कान लगाकर थोड़ा फ्रेश हो Starting जाइए in आपका कान। 5, 4, 3, 2, 1. ऐसा साउंड आएगा। ये हाई फ्रीक्वेंसी है, 4 पार सब लिखा हुआ है। देखा, ऐसा साउंड आएगा आप कान के लिए। धीरे धीरे आपका आंख बंद कर कर ये यूज करिएगा, कितना फ्रेश होगा आपका कान। Thank you very much, and please remember that results using this test cannot be regarded as clinical data. ओके, मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा भी। ये आप कॉपी करके ये सिस्टम आप चला सकते हैं एंड्रॉइड पे, जो भी रेगुलर जो यूज़ करते हैं, जो ईयरफोन या ब्लूटूथ या लैपटॉप में जो यूज़ करते हैं आपका हेडफोन, या PC पर जो यूज़ करते हैं जो कि हेडफोन, ये सिस्टम आप बनाकर आपका फ्रेश रखिए आपका कान। मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा मिस को। थैंक यू सो मच व्यूअर्स।